बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों मीज़ो M2 मिनी का चार्जिंग का सोल्यूशन है। सोल्यूशन हमारा इसके एड्रेस होता है, इसके बिल्कुल पास एक डायोड है, एक कैपेसिटर है, इसके ऊपर एक पॉइंट है, यहाँ से होता हुआ ट्रैक ऊपर वाली साइड पे देखें दो रजिस्टर्स हैं, इनमें से होता हुआ ट्रैक इस आईसी में मूव कर रहा है। ये हमारी चार्जिंग की आईसी है, हमारे वीपस के 5 वोल्ट इस आईसी में इन होते हैं। वीपट के बनकर आ गई है, ट्रैक जाता है मेन पीसीबी की दूसरी साइड पे, एक कैपेसिटर है, कोड रजिस्टर है, इनमें से होता हुआ ट्रैक मेन पीसीबी की दूसरी साइड पे देखिए एक रजिस्टर है, कोड है, रजिस्टर, इसके साथ एक डायोड है, कैपेसिटर है, इसके नीचे वाली साइड पे दो डायोड है, यहाँ से तो ट्रैक सीधा हमारे बैटरी कनेक्टर पे जा